एनिमल सिर्फ एक एक्शन ड्रामा नहीं है, ये एक ऐसा साइकोलॉजिकल गेम है जो ऑडियंस के दिमाग के साथ खेलता है। नंबर 1, फिल्म में रणविजय का किरदार निभा रहे हैं रणबीर कपूर। वो अपने पिता से बेइंतहा प्यार करता है, उनके लिए कुछ भी कर सकता है और यही कुछ भी उसे खतरनाक बना देता है। आप एक पल में उसके दर्द से जुड़ते हो और अगले ही पल उसकी हिंसा से डर जाते हो। नंबर 2, डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने रणविजय को पूरी तरह विलेन नहीं बनाया। हर हिंसक सीन से पहले आपको उसका इमोशनल ट्रिगर दिखाया जाता है, पिता की उपेक्षा, बचपन की दूरी, जिससे ऑडियंस उसके एक्शन को समझती भी है लेकिन पूरी तरह स्वीकार नहीं कर पाती। नंबर 3, जब हीरो ही सबसे खतरनाक इंसान बन जाए तो कहानी सिर्फ एक्शन नहीं रहती, वो बन जाती है एक असहज अनुभव। इसीलिए एनिमल इतनी इंटेंस लगती है